पत्नी, सुनो जी, आज बिल्ली पूरा दूध पी गई। पति, मैंने कितनी बार कहा था अर्धनंगी मत सोया कर। आज बिल्ली दूध पी गई, कल बोलोगी कुत्ता ठोक कर गया। धन्यवाद नियो पुरुष ऐप इस्तेमाल करने के लिए। आपकी फीडबैक और सुझाव हमारे लिए बहुत खास हैं, तो हमें ज़रूर बताएं कि आपको क्या पसंद आया और क्या बेहतर हो सकता है। हम हर हफ्ते कुछ नया और मज़ेदार कंटेंट जोड़ते हैं ताकि आप हमेशा कुछ नया पा सकें। तो जुड़े रहिए और नियो पुरुष के साथ इस सफ़र का हिस्सा बने रहिए।